शॉपिंग करते वक्त अचानक अभिषेक ने उसके पॉकेट में हाथ डाला और पता चला कि फ़ोन नहीं है। तो मैंने सोचा अपनी जेब में सब कुछ है नहीं, देख लेते। तो और पता चला भी एक पावर बैंक छोड़ दी वहाँ पे 10,000 mAh की। वन थिंग दैट आई हैव नोटिस्ड ओवर हियर कि कहीं पे भी फ्रेम लगाओ आपको बहुत अच्छी फ्रेम मिल रही है। यहाँ पे भी देख रहे हो, सेल्फी में भी, यहाँ पे भी आपको अच्छी फ्रेम मिल रही है। काफ़ी थकावट महसूस हो रही है, बहुत सांसें फूल रही है, लेकिन इट्स क्वाइट नॉर्मल ओवर हियर। पहले दिन पे ऐसा होता है। सो अकॉर्डिंग टू द रूल्स हमने रेस्ट कर ली थी, ढेर सारा पानी पी लिया था और अब बारी थी पेट पूजा करने की। दिस इज द लेहम मेन मार्केट। तो यहाँ पे शाम में बहुत भीड़ होती है। सो वी वेंट टू द सिटी मार्केट जो हमारे होटल के काफ़ी नज़दीक था। वहाँ जाकर वी लुक फॉर सम लोकल स्ट्रीट फूड बट द शॉप्स वर क्लोज्ड। इच्छा तो थी कि वहाँ का लोकल फूड ट्राई करें। तो वेस्टर्न यूनियन मनी एक्सचेंज, यहाँ पे कौन सा चाय मिलती है भाई? लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमें एक रेस्टोरेंट में जाना पड़ा। तो रेस्ट बहुत कर ली हम लोगों ने। हम लोग लगभग 3 से 4 घंटे सोए थे। अच्छी खासी रेस्ट कर ली हम लोगों ने। लगभग 3 से 4 घंटे हम लोग सो रहे थे और बहुत बार ऐसे हो रहा था कि सांस ठीक ढंग से आ नहीं रही थी। एंड अभी सोचा कि अभी काफ़ी रेस्ट हो गई है तो थोड़ी सी एनर्जी ले लेते। तो हम लोग आ गए हैं न्यू वाजवान प्लैनेट रेस्टोरेंट। ये है सिटी मार्केट में ही है। यहाँ की स्पेशलिटी हमने उनको पूछी तो उन्होंने कहा कि सर आज वेज अवेलेबल है। हम लोग ये स्क्रूड राइट नाउ क्योंकि हमें खाने के लिए जो स्पेशल डिश चाहिए थी वो नॉनवेज में है यहाँ पे। अच्छा, सुन लेना, थर्सडे को यहाँ पे नॉनवेज नहीं मिलता है मोस्ट ऑफ द होटल्स में। हाँ, थर्सडे को यहाँ पे मोस्ट ऑफ द होटल्स में नॉनवेज नहीं मिलता है। सो ये चीज़ आप ध्यान में रखिए। और हमें ये चीज़ पता नहीं तो यहाँ पे आके हम लोग को वेज खाना पड़ रहा है। सो वी हैव टू वेट अनदर डे फॉर नॉनवेज फूड। सो वी हैव ऑर्डर्ड समथिंग। जो प्लेट्स आएंगी सीधा वही दिखाएंगे। आप लोगों ने एक मिथ सुनी होगी, मिथ नहीं होगी, मतलब वो एक रियलिटी है कि आप सबसे अच्छे फ़ोटोज़ निकालते हो आपके ग्रुप में। सो वो बंदा मैं हूँ इस ग्रुप में। और आपके जो दोस्त थे वो सिर्फ पोज दे के खड़े हो जाते हैं और उनको भरोसा होता है कि यार आप जो भी हो जाओ ना, आप फ़ोटो अच्छा खींचोगे। सो अभी वही इंसिडेंट हुआ। तो इस बंदे का मैंने फ़ोटो निकाला अभी। सो इसने बोला कि सारे आइडियाज़ जो है वो मेरी है। मैंने वो डिलीट कर दिया। अभी वो एक कन्फेशन करने वाला है। सो अभिषेक चल बोल पड़ती। सर भाई सॉरी, मेरा फ़ोटो निकाल दीजिए प्लीज़। दिस इज़ हाउ यू मेक अ प्रोफेसर बॉ डाउन इन फ्रंट। अब नॉनवेज का ऑप्शन तो हमारे पास था नहीं, इसलिए वेज ही खाना खा लिया हम लोगों ने, जिसमें हमने मंगाया था वेज मंचूरियन। एंड उसके बाद हम लोगों ने मेन कोर्स में मंगाया था दम आलू विच वॉज अकम्पनीड बाय बटर रोटीज़। हमने फटाफट हमारा खाना रैप अप किया एंड वी डिसाइडेड टू टेक अ वॉक इन द मार्केट एरिया। हम लोग सिटी सेंटर के यहाँ पे रह रहे थे, तो वहाँ से नज़दीक में एक टिबेट मॉल था। तो मॉल हमें लगा कि बहुत बड़ा मॉल होगा, लेकिन वो बहुत छोटा ही था। मतलब हमने कुछ 5-10 दुकानें उसमें। तो उसके बाद हम लोगों ने इस नज़दीक में एक लोकेशन फाइंड किया जो कि कुछ इस तरह है। पीछे जो टेम्पल दिखा है, हाँ, ऊपर जाके एक टेम्पल है जहाँ से व्यू मिलने वाला है। तो हम लोग वहाँ जाने वाले। तो इट्स ऑन अ हाइट। तो फिलहाल आज का दिन रेस्ट में था। तो ये दिन के हम जो एंड है, अभी नेक्स्ट हम ऊपर जाके पूरा व्यू दिखा देंगे, कैसा व्यू दिखता है हमें भी देखना है। वैसे लोग काफ़ी अच्छे हैं यहाँ के। लोग ने बता दिया है कि यहाँ से ऊपर मत पत्थरी रास्तों से मत जाना। यहाँ पे साइड से, हाँ, यहाँ से एक रास्ता है, वहाँ से जा सकते हैं। These are the kind of professors who teach the wrong things. हाँ ठीक है, चल इतना सांग। आडवं पकड़, तू स्टार्ट तो कर। पकड़ तू पहले। ये देखिए, ये यहाँ पे पीक है और यहाँ से कुछ तो भी रास्ता जाता है, ऐसा बताया। रास्ता तो दिख नहीं रहा है। लोकल लोगों को यहाँ से पूछा कि कहाँ जाना होता है, तो उन्होंने कहा है यहाँ से नहीं जाना है अभिषेक, पीछे कब्रिस्तान है, कब्रिस्तान से होकर ऊपर जाना। हाँ चलो, तो कब्रिस्तान से जाएंगे हम। यहाँ से नहीं करना है। हम जाएंगे अभी कब्रिस्तान से, लेह का कब्रिस्तान। वैसे अभिषेक का ये बहुत सही था कि यार मस्त खाना खा लेते पेट भर के और उसके बाद ट्रेकिंग करते हैं। वाह वाह। नहीं, ट्रेकिंग करने का तो अपने को नहीं था, सडनली अपने को ये दिख गया ना, तो मैंने सोचा ये ज़्यादा हार्ड नहीं है। भरपेट खाना खाते ऐसा लग तो नहीं रहा है ये ज़्यादा हार्ड होगा। तो ऐसे क्यों लग रहा है कि गोली आने वाली है? सेट इन द कैमरा। मुझे ऐसा लग रहा है कि ऑक्सीजन ढंग से नहीं मिल पा रहा है। और अभी तक हम लोग सिर्फ 5 स्टेप्स चल पाए हैं और ये बंदा देखो, और ये बंदा देखो। चल यहाँ से बहुत अच्छा रास्ता है, हमको मालूम भी नहीं था। तो वहाँ पे देखो, वो जो खूबसूरत नज़ारा है वो है हिमालयन माउंटेन रेंजेस। अभी आर यू श्योर वहाँ पे जाना है? हॅलो एव्हरीवन, दिस इज प्रसाद अँड एबी वन्स अगेन। आम्ही आता टॉपला नाही, हम अभी सॉरी मराठी
हम अभी टॉप पे पहुंच गए हैं। यहाँ पे अगर आप पहली बार आए होंगे किसी हाई राइज जगह पे तो ऑक्सीजन की बहुत ही ज़्यादा कमी महसूस होगी आपको, सांस लेने में दिक्कत करता हूँ थोड़ा बहुत, हाँ। ट्रैकिंग भी करता है। मैंने बहुत सारे ट्रैक्स किए हैं, तकरीबन आज तक मैंने 50+ ट्रैक्स किए हैं, लेकिन इतनी ऑक्सीजन की कमी आज तक मुझे कभी भी नहीं लगी। और ये तो बस हुआ बीच में, हाँ, ही वाज लाइक कि यार मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, सो वी सिटिंग डाउन देयर। फिर हमारी गांडें फटी क्योंकि मेरे को लगा यहाँ पे सांप वाप ना आए, लैंग्वेज पर। लेकिन बीच में थोड़ा सा टेंशन आ गया कि वहाँ पे सांप बिच्छू कुछ भी हो सकता है, तो ये लाइक कि चलो यार। तो फाइनली ये जो है एंड आफ्टर दिस है, ये क्या है ये हमें भी मालूम नहीं है। एफर्ट्स और यहाँ पे डोर भी क्लोज है इसका, तो मतलब यहाँ पे आपको अगर लगेगा कि यहाँ पे आने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे आने का फ़ायदा। यहाँ से अपन स्टार्ट करेंगे माउंटेन रेंजेस से। नहीं, ये देख लीजिए, ये जो है ये पूरी माउंटेन रेंजेस यहाँ से दिखती है। नीचे से ये लेह सिटी स्टार्ट हो जाती है पूरी, ये जो लेह सिटी है आप देख सकते हैं। और ये जो बीच में पैच दिख रहा है ये पूरी दफन भूमि है, क्या बोलते हैं उसको सर? ग्रेवयार्ड ऑफ लेह। ऐसा वीडियो ब्लॉग हो सकता है जहाँ पे हम लोग ट्रैक करके इतने ऊपर आ रहे हैं और हमें पता ही नहीं ऊपर क्या है। एक बंदे से हमने पूछा कि ऊपर जाके हमें क्या मिलने वाला है, he just said that आपको व्यू बहुत अच्छा है, आप चले जाओ ऊपर। एंड दैट वाज द थिंग व्हिच एक्साइटेड अस एंड वी केम ओवर हियर। सो इस ब्लॉग में आपको कुछ मिले ना मिले, लेकिन ये व्यू तो मैंने तो एंजॉय कर लिया है। ये जो है ये एक फोर्ट है यहाँ का लेह का, वो भी यहाँ से सब जगह लेह की सारी जगह दिखती है, ये इस जगह की स्पेशलिटी है। ये फोर्ट हमें दिख रहा है, यहाँ पे भी हम जाएंगे। स्तूपा, बुद्ध स्तूपा जो भी यहाँ से दिख रहा है वहाँ भी हम जाएंगे, वहाँ पे मेडिटेशन। दैट इज गोइंग टू बी द फर्स्ट डे ऑफ आवर ट्रैक ना, जर्नी। और हमने तो अपनी जर्नी स्टार्ट कर दी है, बाकी लोग तो अभी आने बाकी हैं, कल आएंगे, लेकिन हमने आज अपनी जर्नी स्टार्ट कर दी। इतना अच्छा एक्सपीरियंस था। हम लोग उस प्लेस पे गए थे जो इतनी हाइट पे था, हम लोग को बहुत अच्छा फील हुआ। तो हम लोग नीचे आए तो सोचा थोड़ा शॉपिंग कर लेते। तो शॉपिंग करते वक्त अचानक अभिषेक ने उसके पॉकेट में हाथ डाला और पता चला कि फ़ोन नहीं है। तो हमें याद आया कि भाई साहब ने उस प्लेस की एक एज थी, उस एज पर अपना फ़ोन छोड़ दिया था। तो मैंने सोचा अपनी जेब में सब कुछ है या नहीं, देख लेते। तो और पता चला ने भी एक पावर बैंक छोड़ दी वहाँ पे 10,000 mAh की। सो इन एंड ऑल एक फ़ोन और एक क्या कहते हैं उसको, पावर बैंक मिसिंग है। अभी रिस्क पे है और हाई रिस्क रेड अलर्ट। तो अभी हमें फिर से डबल स्पीड में ऊपर चढ़ना है। डबल स्पीड नहीं, मैं आराम से चढ़ूंगा। मेरे को पता है मैंने अपनी पावर बैंक कहाँ पे रखी है, और वो कैमोफ्लेज हो गई है, जिसके कारण मुझे पता चल सकता है कि वो भाई यहाँ पे है और यहाँ से मिलने वाली है। इनको बड़ी जल्दी हो रही है, जाओ आप जाओ। दिस इज समथिंग इपिक। बैक टू द लोकेशन, और ये वो पॉइंट है जहाँ पे हमारी पावर बैंक और फ़ोन छूट गया है। एंड योर टाइम स्टार्ट्स 5 4 3 2 1 स्टार्ट। आज के दिन में ऐसे काफ़ी सारी चीज़ें हुई जो हमारे लिए नई थी। मतलब सबसे पहली द क्लाइमेट वॉज न्यू टू अस। सेकेंड, लैक ऑफ ऑक्सीजन। थर्ड, विच मेड अस डिप्रेस्ड, क्योंकि हमें वेज खाना पड़ा। मतलब यहाँ पे इतनी दूर आके हम लोग वेज खाना खा रहे हैं। वैसे यहाँ की स्पेशल डिश है चिकन थुक्पा, जो कि एक टिबेटियन फूड है। एंड एट द एंड ऑफ द डे हमारी पावर बैंक गुम हो गई, एंड अभिषेक का फ़ोन भी गुम हो गया, जो थोड़े एफर्ट्स के बाद में वापस मिल भी गया। बट इन एंड ऑल द डे वॉज वेल स्पेंट। अभी तो लंबा सफ़र बाकी है यहाँ लेह लद्दाख में। होटल में रूम के पैसे भरे लगभग 1200 रुपये, लेकिन होटल के बीचों बीच ग्रास पे लेट के आसमान देखने का जो मज़ा है वो कुछ और ही है।